क्या आपने कभी उड़ने वाले ड्रैगन के बारे में सुना है? इस वीडियो में हम आपको इस अद्भुत जीव के बारे में सब कुछ बताएंगे। उड़ने वाले ड्रैगन को ड्रेको वोलांस के नाम से भी जाना जाता है। ये दक्षिण पूर्व एशिया के जंगलों में पाया जाता है। इसके पंख त्वचा के विस्तार होते हैं जो इसे उड़ने में मदद करते हैं। ये ड्रैगन पेड़ों के बीच ग्लाइड कर सकता है। इनका आकार 8-10 इंच का होता है। इसके पंख रंगीन और सुंदर होते हैं। ये कीड़े और छोटे जीवों को खाता है। क्या आपने कभी ऐसा विचित्र जीव देखा है? हमें कमेंट में बताएं और वीडियो को लाइक करें।